वाह बच्चों, आज हम इस बड़े से जंगल में आए हैं दोबारा से आपके लिए खिलौने ढूंढने। कितना प्यारा जंगल है और कितने सारे खिलौने मिलते हैं हमें हर बार। चलो ढूंढते हैं इस बार क्या मिलता है। वाह कितना प्यारा जंगल है और ये कितना बड़ा ट्री है। ओह वाह, ये क्या है। वाह, ये तो कुछ डंपर टाइप का लग रहा है बैक साइड उसका, लेकिन इसका ट्रक तो नहीं है हमारे पास। चलो ढूंढते हैं इसका ट्रक कहाँ है। वाह ये देखो, कितना प्यारा जंगल है। वाह, ये क्या है। ये तो कोई खिलौना लग रहा है। चलो देखते हैं। इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ। और ये, ओ वाह, ये कितना प्यारा ट्रक है। ये तो आर्मी ट्रक है। वाह, कितना प्यारा ट्रक है। इसको हम यहाँ पे रख देते हैं और देखते हैं और क्या मिलता है हमें यहाँ पे। ओ वाह, ये क्या दिख रहा है। चलो यहाँ से घूम के चलते हैं। वाह, ये क्या है। ओह, ये तो ट्रक लग रहा है। लगता है ये उसी का ट्रक है जो हमें पिछला इसका हिस्सा मिला था। कितना प्यारा ट्रक है। वाह, हाँ ये इसी का लग रहा है। चलो इसको यहाँ पे रखते हैं, आपको लास्ट में चला के दिखाएंगे। तो आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो एंड तक देखें। एंड में आपको बनाकर चला के दिखाएंगे हम। वाह, चलते हैं आगे। चलो, ये देखो कितना बड़ा पौधा है और इसमें क्या क्या लगा हुआ है। ओह वाह, ये क्या है। हाँ, ये क्या है। ये तो कोई खिलौना लग रहा है, लेकिन ये तो इनकम्प्लीट है। ये तो जेसीबी का पार्ट लग रहा है कोई, लेकिन जेसीबी तो हमें कोई भी नहीं मिला। चलो देखते हैं और भी होंगे इस जगह पे खिलौने। इसको यहाँ रख देते हैं और हम आगे चलते हैं। यहाँ देखते हैं और यहाँ और कुछ है तो नहीं। नहीं, यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है। ओह वाह, ये क्या है। ये तो जेसीबी लग रहा है, लेकिन ये तो दूसरा कलर का लग रहा है। ओह, ये तो निकल ही नहीं रहा। ये निकल गया। ओह वाह, लगता है ये पार्ट उसी का है, लेकिन ये तो दूसरा कलर है। क्या ये इसी का है। नहीं, ये तो इसका नहीं लग रहा, क्योंकि ये तो बहुत बड़ा है और ये छोटा है, लेकिन इसका भी तो पार्ट मिसिंग है। चलो देखते हैं। एक और टॉय दिख गया हमें। ओह, ये तो डॉल वाला कैट है। देखो कैसे डांस कर रहा है और कैसे बजा रहा है। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। चलो देखते हैं और क्या मिलता है हमें। ये तो बहुत बड़ा जंगल है। ये हमारे सारे वो खिलौने हैं जो हमने कलेक्ट किए थे यहाँ से। ये कितना बड़ा ट्री है। ओह वाह, ओह वाह, ये क्या है ऊपर। ये ट्रक लग रहा है मुझे तो। ओह वाह, ये क्या है। ओह, ये तो जेसीबी है जिसका पिछला हिस्सा नहीं था। ओह वाह, ये भी मिल गया। हमारा जेसीबी कंप्लीट हो गया, लेकिन दूसरा जेसीबी तो कंप्लीट नहीं हुआ। इसका पार्ट ढूंढना पड़ेगा। चलो ढूंढते हैं यहीं कहीं। ओह, ये क्या है। ये तो कोई ट्रक लग रहा है हमें। ओह वाह, ये दूसरा आर्मी ट्रक मिल गया हमें। ओह, दो दो आर्मी ट्रक। वाह, कितने सारे टॉयज हो गए हमारे पास आज तो। क्या बात है। चलो, अब जेसीबी का पार्ट मुझे दिखा था यहाँ पे, ये रहा। चलो इसको भी निकाल लेते हैं, फिर सारे खिलौने आपको हम बना के और चला के दिखाएंगे। आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अभी आपको सारे खिलौने बनाकर और चला कर दिखाते हैं। ऐसे, ओह वाह, ये तो कंप्लीट हो गया। वाह, ये देखो, ये इस तरीके से सारा सामान वामान उठाने के काम आता है। वाह, इसको भी चलाते हैं। ये गया। ओ, ये है आर्मी ट्रक। ये भी हमें कंप्लीट मिला था। ये देखो, ये गया। ओह, अब आ रही है इस छोटे से डंपर की। ये बनाते हैं इसका डंपर, फिर इसको भी आपको चला कर दिखाएंगे। ओ, ये लग गया और ये लग गया। ये हो गया कंप्लीट। तो हमारा ये डंपर गया। अब बारी है इस बड़े से जेसीबी की। इसका ये वाला पार्ट लगाना पड़ेगा जो कि निकला हुआ था। चलो
ये लग जाता है अभी ऐसे। वाह, ये भी हो गया कंप्लीट। ये देखो ये कैसे सारी चीज़ें निकाल के दिखाता है, ये देखो। वाह, अब इसको चला के आपको दिखाते हैं। ये जा रहा है, ये गया। ओ, अब इस बड़े से ट्रक की बारी है। इस डोल को इस ट्रक में रख देते हैं ताकि ये भी चला जाए इसके साथ। ये देखो, ये भी गया। अब वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।